आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप छाती में जमे हुए कफ से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं। पुदीना का तेल की मदद से आप छाती में जमे हुए कफ को बाहर निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको एक पैन में गर्म पानी कर ले और उस गर्म पानी में पुदीने का तेल का कुछ बूंद डाल दे। अब उस गर्म पानी का भाप ले। इस नुस्खे की मदद से आप छाती में जमे हुए कफ से छुटकारा पा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आप खुश रहें, अपनी सेहत का ख्याल रखें।